हे गाइस, वेलकम टू डिजिटल गियर्स। और आज की इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करेंगे मीज़ू का M3s। ये फ़ोन जो है मीज़ू की तरफ से अभी अभी लॉन्च हुआ है इंडिया में। अभी 2-3 दिन पहले ही लॉन्च किया गया है। और इसकी जो प्राइस है वो है, हमारी दो वेरिएंट में आता है ये। जो पहला वेरिएंट है वो है 2 GB रैम और 16 GB इंटरनल स्टोरेज की, जिसकी प्राइस 8,000 है। और जो हमारा दूसरा वेरिएंट है जो है 3 GB और 32 GB इंटरनल स्टोरेज का, उसकी प्राइसिंग है 9200। काफ़ी अजीब सी प्राइसिंग है, 9200 है। तो देखते हैं फ़ोन कितना अच्छा परफॉर्म करता है। और काफ़ी competitive प्राइस दी गई है ताकि ये Xiaomi के फ़ोन्स को compete कर सके, जैसे Redmi 3S और Redmi 3S Prime को। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं इस फ़ोन को। और एक और बात बता दूं मेज़ो के बारे में कि मेज़ो इंडिया में इतनी सक्सेसफुल नहीं रही है अभी तक। लेकिन मेज़ो अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि वो इंडिया में अपना मार्केट बना पाए। चलिए देखते हैं फ़ोन कैसा होगा। तो सबसे पहले हमारे पास जो है वो है फ़ोन। फ़ोन बहुत स्लीक लग रहा है देखने में, और फील भी काफ़ी अच्छी आ रही है। तो फ़ोन को हम लोग पहले साइड में रख लेते हैं और देखते हैं क्या क्या हम लोग को मिलता है। हमारे पास जो है कुछ डॉक्यूमेंटेशंस हैं, उनको साइड में रख देते हैं। हमें सिम इजेक्टर टूल मिलता है। इसके बाद जो ये है हमारी डेटा सिंकिंग और चार्जिंग केबल, नॉर्मल सी है। और हमारा जो चार्जर है वो हमें मिलता है। इसमें ये देखने लायक होगा कि ये कितने एम्प्स का चार्जर होगा, कैसा है। तो मैं ज़रा देख के आपको बताता हूँ कि इसमें क्या रेटिंग दी गई है। यहाँ 2 एम्प्स का ये चार्जर है। अगर ये फोकस कर ले कैमरा तो आप देख सकेंगे कि ये 2 एम्प्स का चार्जर है। तो कोई बात नहीं। और 2 एम्प्स का चार्जर है। हमारे पास जो यहाँ पर है वो है ग्रे मॉडल है, आप जैसे देख सकते हैं हमारे पास फ़ोन का। तो बाकी चलिए सब चीज़ें साइड में रख देते हैं और फ़ोन को देख लेते हैं एक बार। तो ये है हमारा फ़ोन, और पीछे जो है मीज़ो की ब्रांडिंग दी गई है। चलिए इसको फटाफट से पहले इसकी मैं स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। ये जो हमारे पास वेरिएंट है वो है 2 GB वाला, और 16 GB इंटरनल स्टोरेज है इसकी। और जो कैमरा है पीछे हमारे वो है 13 मेगापिक्सल का। और ये 1080p वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। ये हमारी डुअल टोन एलईडी फ्लैश है। इस रेंज में डुअल टोन एलईडी फ्लैश काफ़ी अच्छी बात है। और जो हमारे पास राइट में है वो है वॉल्यूम रॉकर्स है, और ये पावर ऑन ऑफ बटन है। नीचे जो है वो स्पीकर है, और हमें चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। लेफ्ट साइड में सिम का ट्रे है, और ऊपर 3.5 mm हेडफोन जैक है। तो सबसे पहले हम अपनी सिम लगा लेते हैं इसमें। देखते हैं सिम की क्या सिस्टम से क्या है। तो ये हमारी है सिम ट्रे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर या तो दो आप सिम लगा लीजिए, या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा लीजिए। तो मैं अपनी जल्दी से सिम लगा लेता हूँ इसमें, और बाद में देखते हैं। जैसे ये सिम ऐसे लगेगी। सिम लगा ली है। और सिम लगाने के बाद चलिए इसको ऑन कर लेते हैं। और इसने मुझे हैप्टिक फीडबैक दिया, और जैसे आप देख सकते हैं मीज़ो लिखा है। इसकी जो कवरिंग है वो हटा लेते हैं थोड़ा। और फ़ोन काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये भी जो एक नोटेशन है उसको भी हटा लेते हैं फटाफट। इसको भी हटा लिया हमने। सामने की तरफ से भी हटा लेते हैं। और फ़ोन बहुत जल्दी बूट अप हो गया है। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी है कि फ़ोन बहुत जल्दी। और जो स्क्रीन है हमारी वो है 720p, ये फुल HD नहीं है। तो इसके बारे में बता देता हूँ, ये फुल HD नहीं होगी। चलिए लैंग्वेज वगैरह सब सेटअप कर लेते हैं। इंग्लिश, नेक्स्ट। अगर आप देख पा रहे हो तो थोड़ी दिक्कत हो रही है इसमें। थोड़े हिंदी में कुछ दिया रखा है, सहमत कर लेते हैं। और कुछ ये सब मेरे ख्याल से कुछ दिक्कत हो गई है शायद। ये हिंदी में सेट हो गया था। इसको मैं ज़रा इंग्लिश में सेट कर लेता हूँ फटाफट से। और ये इंग्लिश नेक्स्ट कर दिया है। एग्री कर लेते हैं इसके टर्म्स एंड कंडीशन से। वाईफाई नेटवर्क मैं बाद में कंप्लीट करूँगा, और इसको कंप्लीट कर लेते हैं। जैसे कि देख सकते हैं ये है हमारी यूज़र इंटरफेस MIUI का। और जो इसमें ये है कि आपको सिर्फ एक ही बटन मिलता है। इसी यही बटन आपका यूज़ होगा। जैसे कि अगर आप इसको एक बार प्रेस करेंगे तो ये बैक हो जाएगा, और अगर आप इसको पुश करेंगे, बटन को दबाएंगे, तो ये अपनी होम स्क्रीन पे आ जाएगा। चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसकी जो हमें कौन सा वर्जन मिलता है एंड्रॉयड का।
जो हमारा फ्लाईमी का वर्जन है वो है 5.1। फ्लाईमी बता देता हूँ कि इसका ऊपर से कस्टम यूआई है, जैसे कि शाओमी का एमआई यूआई है, जैसे इसका फ्लाईमी यूआई है। और स्टोरेज देख लेते हैं हमें कितनी मिलती है। स्टोरेज जो है हमें 16 GB में से अवेलेबल मिलती है, अराउंड 10 gigs 10 GB के आसपास हमें मिलती है। तो काफ़ी देखने का इम्प्रेसिव होगा कि कितनी ये स्टोर कर लेता है। और एंड्रॉयड वर्जन जो है हमें जो इसमें मिलता है वो है एंड्रॉयड 5.1 जो है लॉलीपॉप। और फिंगरप्रिंट भी है इसमें, यहाँ पर बटन के साथ साथ आपको एक फिंगरप्रिंट भी मिलता है। चलिए फिंगरप्रिंट सेटअप कर लेते हैं और देखते हैं कि फिंगरप्रिंट कैसे काम करता है। तो फिंगरप्रिंट आइडेंटिफिकेशन कर लेते हैं। इसमें बोला है अपनी फिंगर लगाइए, तो हम अपनी फिंगर लगाएंगे। सेटअप हो रहा है ये, और हमारी फिंगर आ गई है। अब हमें ये बोला है पासवर्ड लगा लीजिए, अगर बाई चांस आप भूल जाए तो चलिए मैं लिख देता हूँ 5706 और कंटिन्यू कर लेते हैं। और हमने यहाँ फिंगरप्रिंट लगा लिया है। चलिए फिंगरप्रिंट कैसे वर्क करता है देख लेते हैं एक बार। और फिंगरप्रिंट काफ़ी तेज़ है, जैसे कि आपने देखा कि मैंने एक बार ही अपना फिंगर लगाई है और ये खुल गया है फ़ोन। तो बहुत ही अच्छी बात है ये। और जो एक और चीज़ इसमें हमें पता चली है कि वो है कि हमें प्ले स्टोर डायरेक्टली नहीं मिलेगा, हमें प्ले स्टोर इसको इंस्टॉल कर लेगा इसमें। तो इसकी भी एक मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, इसमें आपको बताऊंगा कि आप इसमें प्ले स्टोर कैसे लगा सकते हैं। चलिए फटाफट से कैमरे को भी देख लेते हैं हम लोग। ये हमारे पास जो मेजो का बॉक्स है, इसकी हम लोग एक फ़ोटो ले लेते हैं और देखते हैं कैसा काम करता है कैमरा। चलिए देखिए, हमने एक फ़ोटो ली है जो है मेजो के बॉक्स की। कैमरा क्वालिटी अच्छी है, लेकिन इसका जो फुल इन डेप्थ रिव्यू है वो मैं बहुत जल्द करूँगा। आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि मैं मेजो M3 के बारे में सब कुछ लेके आऊँगा आपके लिए, इसका गेमिंग रिव्यू और इसका कैमरा रिव्यू वगैरह। तो ज़रूर से हमसे बने रहिए। और बाकी फ़ोन काफ़ी अच्छा है देखने में, और फील भी अच्छा आ रहा है। और जो इन डेप्थ रिव्यू है मैं आपको जल्द लेके आऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी बात होगी, आपके लिए सारे अपडेट्स हम लाते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।